क्या आपका बच्चा भी 1 साल से छोटा है? तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर होगा कि उसके लिए बेस्ट कफ सिरप क्या है? तो 1 साल से छोटे बच्चों के लिए जो पीडियाट्रिक्स की सबसे अच्छी बुकें हैं एंड जो सबसे अच्छे प्रोफ़ेसर्स हैं, वो सब लोग बताते हैं यही कि 1 साल से छोटे बच्चों के लिए कोई भी कफ सिरप, चाहे वो एम्ब्रोक्सल हो, चाहे वो डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हो, चाहे वो सिट्रजिन हो, दीज़ ऑल आर नॉट सेफ। सो इतने छोटे बच्चों के लिए जो बेस्ट है वो है नेज़ो क्लियर सलाइन ड्रॉप्स। तो अगर आप नेज़ो क्लियर सलाइन ड्रॉप्स यूज़ करते हैं तो वो आपके बच्चे के लिए बेस्ट होगा अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपका बच्चा 1 साल से 5 साल तक का है तो उसके लिए कौन सा बेस्ट कफ सिरप